आज हम इस वीडियो में अलसी के फायदे को जानेंगे। धातुवर्धक बलकारक प्रिय पूछे मोय, अलसी समान त्रिलोक में और न औषधि कोई। जो नित अलसी खाते हैं, प्रात पियत है पानी, कबहु न मिले हैं वैद्य राज से, कबहु न जाए जवानी। जी हाँ, ये है अलसी की परिभाषा। अब आइए हम जानते हैं कि इसका प्रयोग कैसे करें। अलसी को एक कढ़ाई में भून लें। जब चटचट की आवाज़ आने लगे तो उसके फ्लेम को ऑफ कर दें। उसके पश्चात उसे पीसकर एक एयर टाइट डिब्बे में रख लें। 15 ग्राम अलसी, 5 ग्राम मुलैठी, 20 ग्राम मिश्री पीसकर उसमें आधे नींबू का रस डालकर उबलते हुए पानी में डाल दें तथा 15 मिनट पश्चात उसके फ्लेम को ऑफ कर दें। 3 घंटे के बाद उसे पी लें। पुराने से पुराने जमे हुए कफ में जल्द ही आराम मिल जाएगा। डायबिटीज के रोगियों को कम शर्करा एवं ज़्यादा फाइबर खाने की सलाह दी जाती है, जो कि अलसी और गेहूं में पाया जाता है। अलसी और गेहूं को बराबर बराबर मात्रा में पीसकर उसकी बनी रोटियों को खाना चाहिए, जिससे कि पाचन तंत्र सही रहेगा। तो देखा आप सबने कि अलसी हमारे हेल्थ के लिए कितना गुणकारी है। आशा है हमारा चैनल आपकी फैमिली को स्वस्थ रखने के लिए यूजफुल होगा। सो गाइज, अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय।